शायद आपने सुना होगा कि ऑटोमोबाइल सेगमेंट इस टाइम काफ़ी ज़्यादा डाउन चल रहा है। उस सेल को और अपलिफ्ट करने के लिए कंपनीज़ ने डिसाइड किया है कि वो अपने कंज्यूमर्स को हैवी डिस्काउंट्स देंगे, और वो डिस्काउंट्स अब स्टार्ट भी हो चुका है। जो डिस्काउंट्स की लास्ट डेट है वो है 30 सितंबर 2019। सो आज मैं आपको टोटल 20 कार्स दिखाने वाला हूँ। सो अगर आपको इन कार्स के अंदर से कोई भी कार पसंद है तो आप जाकर इन कार्स को बुक कर सकते हैं। टोटली जो इन कार्स के ऊपर आपको डिस्काउंट्स मिल जाएगा, बेयर मिनिमम आपको 85,000 से लेके 4 लाख तक का डिस्काउंट आपको मिलने वाला है। सो अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। सो इन डिस्काउंट्स को ऑप्ट करने के लिए आप अपने नियरेस्ट डीलरशिप को कांटेक्ट कर सकते हैं और उनसे अपनी कार को बुक करवा सकते हैं। सो सबसे पहले हम बात करेंगे 6 कार्स के बारे में जिनके ऊपर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा 85,000 रुपीज़ से लेके 1 लाख रुपीज़ तक। उसके अंदर आती है सबसे पहले फॉक्सवैगन की एमियो का बेस ट्रेडलाइन मॉडल। इसके ऊपर आपको जो टोटली डिस्काउंट मिलने वाला है वो मिल रहा है 93,000 रुपीज़ का ओवरऑल डिस्काउंट, जिसके अंदर आपको मिल जाएगा 63,000 का कैश डिस्काउंट, 20,000 का आपको एक्सचेंज बोनस मिल रहा है और 10,000 का आपको लॉयल्टी बोनस मिल रहा है। लॉयल्टी बोनस अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ। लॉयल्टी बोनस ये होता है, अगर आपके पास ऑलरेडी फॉक्सवैगन की कोई भी कार है तो आप उसको एक्सचेंज करके अगर आप फॉक्सवैगन की कार परचेज़ कर रहे हैं तो आपको 10,000 रुपीज़ का और डिस्काउंट मिल जाएगा। वहीं उसके अंदर आपको नेक्स्ट मॉडल जो आता है वो है कंफर्ट लाइन। एमियो का कंफर्ट लाइन मॉडल के ऊपर आपको मिल जाएगा 85,000 रुपीज़ का डिस्काउंट, 40,000 कैश डिस्काउंट, 20,000 एक्सचेंज बोनस, 10,000 लॉयल्टी बोनस एंड 15,000 कॉर्पोरेट बोनस आपको इसके अंदर मिल जाएगा। कॉर्पोरेट बोनस मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और वो कंपनी उस डीलरशिप के साथ या फिर उस कंपनी अगर आप फॉक्सवैगन की कार परचेज़ कर रहे हैं उसके साथ उसका टाई अप है तो आपको वो बोनस भी मिल जाएगा। वहीं आपको जो सेकंड कार है वो अगेन वेंटो है। वेंटो फॉक्सवैगन की वेंटो की मैं बात कर रहा हूँ। उसके ऊपर आपको टोटल जो डिस्काउंट मिल जाएगा 95,000 रुपीज़ का आपको डिस्काउंट मिलता है। टोटल 50,000 रुपीज़ आपको कैश डिस्काउंट मिलता है, 20,000 आपको एक्सचेंज बोनस मिलता है एंड 10,000 रुपीज़ आपको लॉयल्टी बोनस मिलता है एंड 10,000 रुपीज़ आपको कॉर्पोरेट बोनस इसमें मिल जाता है। वहीं जो नेक्स्ट कार है वो है नेक्सॉन डीजल। अगर आप नेक्सॉन का डीजल वेरिएंट परचेज़ करते हैं 2018 मॉडल जो अभी नया एडिशन आया उसकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ। आप अगर 2018 वाला परचेज़ करते हैं तो आपको उसके ऊपर मिल जाएगा टोटली डिस्काउंट 87,500 रुपीज़ का आपको टोटल डिस्काउंट मिलता है, जिसके अंदर आपको मिलता है 55,000 कैश डिस्काउंट, 25,000 एक्सचेंज बोनस एंड 7,500 रुपये कॉर्पोरेट बोनस आपको मिलता है। अगर वहीं आप 2019 नेक्सॉन पेट्रोल परचेज़ करते हैं अभी वाली तो आपको उसके ऊपर भी डिस्काउंट चल रहा है, जो आपको मिल जाएगा 47,500 रुपीज़ का आपको टोटल डिस्काउंट मिल जाता है नेक्सॉन पेट्रोल पे, जिसके अंदर आपको मिल जाएगा 15,000 रुपीज़ का आपको कैश डिस्काउंट मिलता है पेट्रोल पे। डीजल परचेज़ करते हैं तो 25,000 रुपीज़ का कैश डिस्काउंट मिलता है, 25,000 आपको एक्सचेंज बोनस मिलता है एंड 7,500 रुपीज़ आपको कॉर्पोरेट बोनस ऐड ऑन मिल जाता है। वहीं नेक्स्ट कार आपको मैं दिखा रहा हूँ वो है ग्रैंड आई10 ओल्ड वाली। मैं अभी वाली ग्रैंड आई10 की बात नहीं कर रहा हूँ, पहले जो प्रीवियस ग्रैंड आई10 आती थी उसकी मैं बात कर रहा हूँ। उसके ऊपर टोटल जो डिस्काउंट चल रहा है वो चल रहा है 95,000 रुपीज़ का डिस्काउंट, जिसके अंदर आपको मिल जाएगा 60,000 रुपीज़ कैश डिस्काउंट, 30,000 रुपीज़ एक्सचेंज बोनस एंड 5,000 रुपीज़ कॉर्पोरेट बोनस। वहीं नेक्स्ट कार आ जाती है Hyundai की एक्सेंट। उसके ऊपर भी आपको 95,000 रुपीज़ का डिस्काउंट मिल जाएगा, 60,000 आपको कैश डिस्काउंट मिलेगा, 30,000 आपको एक्सचेंज बोनस मिलेगा एंड 5,000 आपको कॉर्पोरेट बोनस उसमें मिल जाएगा। वही जो लास्ट कार इस सेगमेंट के अंदर आती है वो आती है XUV 500। उसके ऊपर आपको जो डिस्काउंट मिलेगा वो मिलेगा 90,000 रुपीज़ का टोटल डिस्काउंट, इंक्लूडिंग 26,000 कैश डिस्काउंट, 45,000 एक्सचेंज बोनस, 9,000 रुपीज़ कॉर्पोरेट बोनस एंड 10,000 रुपीज़ की आपको एसेसरीज़ भी इसके अंदर ऐड ऑन मिल जाती है। वही जो नेक्स्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ उसके ऊपर जो 7 कार्स अब मैं जो आपको नेक्स्ट वाली दिखा रहा हूँ उसके ऊपर आपको मिलेगा 1 लाख रुपए से लेके 1.5 लाख रुपए तक का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। सो फर्स्ट कार जो है वो है टाटा की टिगोर 2018 मॉडल जो पुराने वाली थी। उसके ऊपर आपको टोटल जो डिस्काउंट मिल जाएगा वो मिलेगा 1,17,000 रुपये का आपको टोटल डिस्काउंट मिलता है, इंक्लूडिंग 80,000 आपको कैश डिस्काउंट मिलेगा, एक्सचेंज बोनस 25,000 का मिलेगा एंड कॉर्पोरेट बोनस आपको मिलेगा 12,000 का।
नेक्स्ट कार टाटा टिगोर सेम है, 2019 मॉडल अभी वाली, उसमें आपको मिलेगा 67,000 रुपीज़ का टोटल डिस्काउंट इंक्लूडिंग 30,000 कैश डिस्काउंट, 25,000 एक्सचेंज बोनस एंड 12,000 कॉर्पोरेट बोनस। वहीं नेक्स्ट कार इसके अंदर आती है होंडा की BRV, जिसके अंदर आपको मिलता है 1,10,000 रुपये का टोटल डिस्काउंट इंक्लूडिंग 33,500 आपको कैश डिस्काउंट मिलता है, एक्सचेंज बोनस 50,000 मिलता है एंड आपको इसके अंदर एसेसरीज मिल जाती हैं 26,000 रुपीज़ 500 की। वहीं जो नेक्स्ट कार इसके अंदर ऐड ऑन होती है वो है डस्टर ओल्ड वाला वेरिएंट, जो अभी फेसलिफ्ट वाला मॉडल है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो उससे पहले वाला मॉडल था उसके ऊपर आपको मिलेगा टोटल डीजल पे डिस्काउंट 1,25,000 रुपये तक का आपको डिस्काउंट मिलेगा, इंक्लूडिंग कैश डिस्काउंट आपको मिलेगा 50,000 का, एक्सचेंज बोनस आपको मिलेगा 50,000 एंड लॉयल्टी बोनस आपको मिलेगा 10,000 रुपीज़ का, कॉर्पोरेट बोनस भी इसमें आपको मिल जाएगा 5,000 रुपीज़। वहीं जो डस्टर है ओल्ड पेट्रोल वाली मैं बात कर रहा हूँ, उसके ऊपर आपको मिलेगा सिर्फ 30,000 रुपये का कैश डिस्काउंट। अभी जो डस्टर फेसलिफ्ट वाली आई है, जो अभी नई मॉडल आया है, उसके ऊपर भी आपको 35,000 रुपीज़ का कैश डिस्काउंट मिल जाएगा इंस्टेंट। वहीं नेक्स्ट कार आती है इसके अंदर रेनो की कैप्चर, इसके ऊपर आपको मिलेगा 1,05,000 रुपये का डिस्काउंट, इसके अंदर आपको कैश डिस्काउंट मिलेगा 1,00,000 रुपये और कॉर्पोरेट बोनस मिलेगा 5,000 रुपये। वहीं नेक्स्ट कार है मारुति की विटारा ब्रेज़ा, इसके अंदर आपको जो डिस्काउंट मिलने वाला है वो टोटल आपको मिलेगा 1,12,000 रुपये का, आपको इसके अंदर टोटल डिस्काउंट मिल जाएगा इंक्लूडिंग 50,000 रुपये कैश डिस्काउंट, 20,000 रुपीज़ एक्सचेंज बोनस, 10,000 रुपीज़ कॉर्पोरेट बोनस एंड एक्सटेंडेड वारंटी 21,200 रुपीज़। वहीं नेक्स्ट कार मारुति की सेम एस क्रॉस आपको इसके अंदर जो मिल जाएगी वो मिलेगी 1,12,900 रुपये के टोटल डिस्काउंट के साथ, इंक्लूडिंग कैश डिस्काउंट है 50,000, एक्सचेंज बोनस 30,000 एंड कॉर्पोरेट बोनस 10,000। एक्सटेंडेड वारंटी भी इसके अंदर आपको एड ऑन मिल जाती है 5 ईयर्स वाली, उसकी जो कॉस्टिंग इसके अंदर इंक्लूड है 22,900 रुपीज़। वहीं नेक्स्ट कार आपको जो मिलती है इसके अंदर टोयोटा की यारिस आपको मिल जाती है टोटल डिस्काउंट के साथ 1,45,000 रुपये, कैश डिस्काउंट है इसमें 1,00,000 रुपये, एक्सचेंज बोनस है 15,000 रुपये एंड कॉर्पोरेट बोनस है 30,000 रुपीज़। वहीं मैं आपको जो नेक्स्ट 2 कार दिखाने वाला हूँ उसके ऊपर आपको जो डिस्काउंट मिल जाएगा टोटल 1.5 लाख रुपये से 2 लाख रुपये तक का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके अंदर आती है टोयोटा कोरोला एल्टिस, जो आपको टोटल डिस्काउंट के साथ मिल रही है 1,70,000 रुपये के डिस्काउंट के साथ, कैश डिस्काउंट इसके अंदर आपको मिलेगा 1,00,000 रुपये, एक्सचेंज बोनस मिलेगा 20,000 एंड कॉर्पोरेट बोनस मिलेगा 50,000 रुपीज़ का। वहीं इसके अंदर आपको नेक्स्ट कार जो है वो है हेक्सा 2018 मॉडल, जो आपको मिलती है 1,50,000 रुपीज़ के डिस्काउंट के साथ, इंक्लूडिंग 1,00,000 रुपीज़ कैश डिस्काउंट, 35,000 एक्सचेंज बोनस एंड 15,000 रुपीज़ कॉर्पोरेट बोनस आपको इसके अंदर मिल जाता है। वहीं जो नेक्स्ट कार मैं आपको दिखा रहा हूँ वो है हेक्सा 2019 मॉडल, इसके अंदर आपको जो टोटल डिस्काउंट मिलेगा 1,00,000 रुपये का आपको टोटल डिस्काउंट मिलेगा, इंक्लूडिंग 50,000 रुपीज़ कैश डिस्काउंट, 35,000 रुपीज़ एक्सचेंज बोनस एंड 15,000 रुपीज़ कॉर्पोरेट बोनस। वहीं जो नेक्स्ट मैं अब आपको कार्स दिखाने वाला हूँ, टोटल 4 कार्स दिखाने वाला हूँ, जिसके अंदर आपको टोटल डिस्काउंट मिलेगा 2 लाख रुपये से 2.5 लाख रुपये तक का। उसके अंदर सबसे पहली कार आती है सिविक न्यू, जो अभी मॉडल चल रहा है डीजल वाली, उस पर आपको टोटल डिस्काउंट मिलेगा 2.5 लाख रुपये का, आपको टोटल कैश डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप पेट्रोल मैनुअल लेते हैं तो उसके अंदर आपको मिलेगा 2 लाख रुपये 25,000 का डिस्काउंट। अगर वहीं आप पेट्रोल CVT ले रहे हैं तो 2 लाख रुपये का आपको कैश डिस्काउंट मिल रहा है। वहीं सेकंड कार जो आती है hyundai की एलेंट्रा आती है, 2 लाख रुपये के आपको टोटल डिस्काउंट के साथ मिल रही है, 1,25,000 रुपये का कैश डिस्काउंट मिल रहा है एंड 75,000 रुपीज़ का आपको इसके अंदर एक्सचेंज बोनस मिल रहा है। वहीं आपको उसके बाद मिल जाएगी hyundai की टक्सन, जिसके अंदर आपको डिस्काउंट मिलता है 2 लाख रुपये का, इंक्लूडिंग 1,25,000 कैश डिस्काउंट एंड 75,000 रुपीज़ एक्सचेंज बोनस। वहीं नेक्स्ट कार है फोर्ड की एंडिएवर, जिसके अंदर आपको जो डिस्काउंट मिलता है वो मिलता है टोटली 2 लाख रुपीज़ का कैश डिस्काउंट आपको फोर्ड एंडिएवर के अंदर मिल जाता है। वहीं मैं अब आपको जो लास्ट कार दिखाने वाला हूँ जो आती है टोटल 4 लाख रुपीज़ के कैश डिस्काउंट के साथ, उसका नाम है होंडा CR-V, जो कि एक प्रीमियम SUV है। वो आपको मिल जाएगी टोटल डिस्काउंट विद 4 लाख रुपीज़
इन कैश डिस्काउंट आपको मिल जाती है। सो गाइज़ ये थी कुछ ओवरऑल मैंने आपको जो 20 कार्स दिखाई हैं इनके ऊपर आपको काफ़ी हैवी डिस्काउंट्स मिल रहा है। अगर आपको इन किसी में से भी कोई भी कार पसंद है तो आप अभी जाकर 30 सितंबर से पहले ही इन कार्ड्स को बुक करा सकते हैं ताकि आपको ये हैवी डिस्काउंट्स मिल सके। सो गाइज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को उनके साथ ज़रूर शेयर करना जो अपनी कोई एक कार परचेज़ करना चाहते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।